करण औजला तो समय रैना से भी बड़ा कॉमेडियन निकला जब उसने अपने ही फैन को रोस्ट कर दिया इंडियाज गॉट लेटेंट के एपिसोड 4 में। मैं कुछ कहना चाहता हूँ कि करण भाई, मैं आपसे इससे पहले मिल चुका हूँ। वो एड शूट आपको शायद याद होगा। अच्छा, उस पे आप थे। हाँ। तो क्या हुआ था वहां पे? नहीं, वो आए, हम बजा रहे थे, उसके बाद वो चले गए। उतना नहीं, बात भी नहीं किया, फोटो भी नहीं ली, कुछ नहीं है। अरे यार देखो, आज आप शो पे हो यार, क्या बात है। फोटो आज भी नहीं होगी।